ये देखिए उठाने में बहुत हार्ड, गिर जा रहा है, ठीक, तो उठाने में बहुत ही ज़्यादा हार्ड है। ये देखिए गिर जाता है। अब पूरा उठा दीजिए, तो देखिए गिर जा रहा है। ये देखिए यही फॉल्ट है। इसमें क्या है, क्या रिपेयर होगा वो दिखाऊंगा, कौन सा स्प्रिंग लग गया।
ठीक हो गया, देखिए ये अब ये उठ जाता है उठाने से।